अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुकिंग डिशेस विद अंजुम। आज हम विंटर स्पेशल होममेड कॉकटेल बना रहे हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको हमारी नई रेसिपी की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसके लिए हमें चाहिए हाफ कप हमने शक्कर लिया है। इसका हाफ क्वांटिटी में आपको पानी लेना है, 25 ml पानी लेंगे। अदरक का रस लेना है 2 टेबलस्पून। लेमन जूस लेंगे 1 टेबलस्पून। दालचीनी का टुकड़ा लेना है 2 इंच। 1 टीएसपी काली मिर्च लेंगे, 6 लौंग लेना है। मुलेठी लेंगे 1 टीएसपी, ये खांसी और गले के लिए बहुत अच्छा होता है। 1/4 टीएसपी हमने हल्दी लिया है, सूखी हल्दी को हमने पीस लिया था, बाजार की हल्दी नहीं लेंगे। 1 टेबलस्पून शहद लेना है। पैन में शक्कर डालना है, पानी डालेंगे और शक्कर के डिजोल्व होने तक हम इसे पका लेंगे। अदरक का रस डालेंगे इसके अंदर। पूरे ड्राई स्पाइसेस डाल दें और लो फ्लेम पे हम इसे पकाते रहेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते रहें। लेमन जूस डालेंगे, मिक्स कर लें इसे। शहद डालेंगे, मिक्स करके इसे लो फ्लेम पे पकाते रहेंगे। 2 तार की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, तब तक हम इसे पका लेंगे। इस तरह से आपको चेक कर लेना है 2 तार की कंसिस्टेंसी तक। अब ये तैयार है, हम गैस बंद कर देंगे। बटर पेपर लेना है आपको और स्पून से हम ये ड्रॉप्स बनाते जाएंगे। 15 मिनट के लिए इसे सूखने के लिए रख दें। जब ये हार्ड हो जाएगा, इसके ऊपर हम आइसिंग शुगर डालेंगे। बिल्कुल आसानी से ये ड्रॉप्स निकल जाते हैं, देखिए कितने आसानी से निकल रहे हैं। आप इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब